नमस्कार। टाइम्स हेल्थ केयर लेके आया है आपके लिए एक बार फिर से ढेर सारी ऑफ़र्स, जिसमें कि नए पेशेंट्स के लिए ना सिर्फ फ्री टेस्ट और ट्रायल है, ढेर सारा डिस्काउंट भी है। और अपने पुराने पेशेंट्स के लिए जो कि पहले से हेयरिंग एड्स यूज़ कर रहे हैं, उनको नई टेक्नोलॉजी के अंतर्गत हम आपको आपकी पुरानी हेयरिंग एड्स की ढेर सारी वैल्यू देके नई हेयरिंग एड्स डिस्काउंट पे देंगे। और यहाँ तक कि अगर ब्लूटूथ कनेक्टिविटी आपके मोबाइल से नहीं हो रही तो हम आपको मोबाइल भी अपनी तरफ से देंगे। इसमें हमारी हेयरिंग एड्स, जैसा कि ये इनविजिबल रिचार्जेबल हेयरिंग एड है और ये हैं ब्लूटूथ कनेक्टिविटी और रिचार्जेबल हेयरिंग एड्स। कस्टमाइज ऑफर्स पाने के लिए आप जल्द से जल्दी टाइम्स हेल्थ केयर में विज़िट कीजिए। थैंक यू।